सदन का बजट सत्र आज समाप्त हो गया है। राज्यसभा और लोकसभा दोनों अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दिए गए। राज्यसभा के सभापति हामिद अंसारी ने बुधवार को सदन को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दिया। ऑनरेबल मेंबर्स, द 242nd सेशन ऑफ द राज्यसभा दैट कमेंस्ड ऑन द 31st ऑफ जनवरी दिस ईयर कम्स टू अ क्लोज टुडे। द हाउस हैड 29 सिटिंग्स ड्यूरिंग व्हिच इट डिलिबरेटेड फॉर मोर देन 136 hours. The session, which began with the address of the Honorable President to both the Houses of Parliament, assembled together on the 31st January, witnessed transactions of substantial legislative business. In all, the House either passed or returned 14 government bills, which generated lively debates. The Union Budget 2017-18 and the working of the Ministry of Railways and GST bills were discussed at length. Members' zeal to raise matters of urgent public importance with concern and passion is manifested in 205 zero-hour submissions and 76 special mentions they made, and in 435 starred questions with more than 535 supplementaries and 4,629 unstarred questions raised by them. The participation of the members occupying the last two rows in these devices has been remarkable. Out of a total of 205 zero-hour submissions, they raised 86, which is approximately 42%. Similarly, they asked about 260 supplementaries, which is about 48% of the total supplementaries asked. Private members introduced 33 bills. Many important issues were discussed through private member bills and resolutions. The issues relating to electoral reforms and Aadhaar saw animated debates in the form of short duration discussions. While a new member elected in a by-election from the state of West Bengal joined the House, we lost one esteemed sitting member, Haji Abdul Salam, who passed away on the 28th of February 2017. I have asked the Secretary General to make available the statistical information relating to this session. I take this opportunity to thank the Leader of the House, the Leader of the Opposition, Ministers of Parliamentary Affairs, the leaders of various parties and groups, and the Honourable Members for the cooperation extended by them in the overall functioning of the House. I also thank the Deputy Chairman, the members of the panel of vice chairmen and the officers and staff of the secretariat for their help and cooperation. वहीं लोकसभा की कार्यवाही भी बुधवार को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित कर दी गई। लोकसभा अध्यक्ष सुमित्रा महाजन ने सदन की कार्यवाही स्थगित करते हुए सभी को धन्यवाद दिया और इस सत्र में जीएसटी के पास होने पर खुशी जताई। लोकसभा का 11वां सत्र आज समाप्त हो रहा है। इस बजट सत्र का पहला भाग माननीय राष्ट्रपति द्वारा केंद्रीय कक्ष में दोनों सभाओं के एक साथ समवेत सदस्यों को बैठिए ना 31 जनवरी 2017 को किए गए संबोधन के साथ प्रारंभ हुआ। एक ऐतिहासिक कदम के रूप में वर्ष 2017-18 का केंद्रीय बजट 1 फरवरी 2017 को सामान्य और रेल बजट दोनों बजटों को एक साथ मिलाकर पेश किया गया। इस सत्र के दौरान कुल 29 बैठकें जो 176 घंटे और 39 मिनट चली, इनमें से 7 बैठकें सत्र के पहले भाग में और 22 बैठकें दूसरे भाग में हुई। सभा ने राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा की, जिसकी एक प्रति सभा पटल पर
31 जनवरी 2017 को रखी गई। धन्यवाद प्रस्ताव पर 10 घंटे और 38 मिनट तक चली बहस के पश्चात 7 मार्च 2017 को धन्यवाद प्रस्ताव पारित किया गया। 2017-18 के केंद्रीय बजट पर चर्चा 8 और 9 फरवरी 2017 को हुई, जो 9 घंटे और 58 मिनट तक चली। सभा 9 फरवरी को स्थगित की गई ताकि स्थायी समितियां विभिन्न मंत्रालयों विभागों के अनुदानों की मांगों की जांच कर सके और उन पर अपना प्रतिवेदन प्रस्तुत कर सके। सत्रावकाश के पश्चात बजट सत्र का दूसरा भाग 9 मार्च 2017 को आरंभ हुआ। दूसरे भाग के दौरान रेल, कृषि और किसान कल्याण, रक्षा तथा गृह मंत्रालयों की अनुदानों की मांगों के पूर्णतः स्वीकृत होने से पूर्व उन पर 26 घंटे से अधिक समय तक चर्चा हुई। 2017-18 के लिए बजट सामान्य के संबंध में शेष मंत्रालयों के अनुदानों के अन्य सभी बकाया मांगों को सभा में मतदान के लिए रखा गया और 20 मार्च 2017 को यह पूरी स्वीकृत हुई तथा संबंधित अप्रोप्रिएशन बिल भी पारित किया गया। 2016-17 के लिए सप्लीमेंट्री डिमांड्स फॉर ग्रांट्स रेलवे और 13-14 के लिए अतिरिक्त अनुदानों की मांगे रेलवे एक्सेस डिमांड्स को पारित किया गया और संबंधित विनियोग विधेयक भी उसमें समय पारित किया गया। 2016-17 के लिए अनुदानों की अनुपूरक मांगों के 3 घंटे 46 मिनट तक चली चर्चा के पश्चात पारित किया गया और संबंधित अप्रोप्रिएशन बिल भी पारित किया गया। सभा में 21 और 22 मार्च 2017 को फाइनेंस बिल पर चर्चा हुई और इसे पारित किए जाने से पहले 8 घंटे और 41 मिनट तक चर्चा हुई। माननीय सदस्यगण, वित्त वर्ष की समाप्ति के पूर्व पूरी बजट प्रक्रिया को पूरा करना हमारे सांसदों की उल्लेखनीय उपलब्धि रही है और जिसकी सराहना 5 अप्रैल 2017 को भी यहाँ से की। और यह सभी बातें अत्यंत सार्थक और उत्पादक सत्र ये रहा है, जो हमारी सबकी साख के लिए भी बहुत बहुत अनुकूल है। मैं माननीय उपसभापति और सभापति तालिका में शामिल हमारे सभी सहयोगियों का सभा के सुचारू रूप से संचालन में अपना सहयोग देने के लिए धन्यवाद करती हूँ। मैं माननीय प्रधानमंत्री जी, संसदीय कार्य मंत्री जी का विशेष रूप से और विभिन्न दलों और समूहों के नेताओं, सभी मंत्रिमंडल के साथी, मुख्य सचेतक, माननीय सदस्यों के प्रति भी उनके सहयोग के लिए कृतज्ञता व्यक्त करती हूँ। मैं आप सभी की ओर से प्रेस और मीडिया के अपने मित्रों का भी धन्यवाद करना चाहूँगी। मैं इस अवसर पर महासचिव, लोकसभा सचिवालय के अधिकारी, कर्मचारियों के द्वारा भी सभा को दी गई समर्पित और तत्काल सेवा के लिए धन्यवाद देती हूँ। मैं सभा की कार्रवाई के संचालन में संबंधित सभी एजेंसियों को उनके द्वारा प्रदान की गई सहायता के लिए भी धन्यवाद देती हूँ। आप सभी को भी धन्यवाद, और मेरा विश्वास है इसी प्रकार हम देश के लिए काम करते रहेंगे। अब NMF न्यूज़ की रिपोर्ट।